प्रेशर पंप चालू हो गया। ये हमारा बाईपास बन गया। अगर हम यहाँ से ये वाली लाइन इनलेट कनेक्ट करते हैं मोटर के लिए यहाँ से, तो ये गेट वाल बेकार हो जाए। फिर भी हमें यहाँ पे गेट वाल डालना पड़ता, नहीं इधर से बैक मार देता। तो हमने इसको इनलेट यहाँ से लिया है, ये इधर, और ये गेट वाल बंद कर दिया इधर का, तो इधर ही मारेगा नहीं। और ये किचन के लिए गई है, वो किचन के लिए मैंने दे दिया है कि किचन के लिए। बाकी आप देख लो कैसा है, मतलब ये इसमें दे दिया, ये ऐसा ये अपना बाईपास बना हुआ है सीधा। इसको बंद कर देंगे और इसको बंद कर देंगे, ये अपना बाईपास सीधा चालू हो जाएगा। वो उधर बंद हो जाएगी, वो इधर बाईपास भी बना हुआ है सही से।